नाश्ता वाश्ता किया भाई? अरे इस वक्त रुके हुए हैं, खाए जा रहे हैं। उस्मान क्या हो रहा है यार? मामा भी थे हमारे क्या हाल है यार? ये क्या कर रहा है? अली क्या कर रहा है? मामा आ रहा हूँ आपकी तरफ। ओ जी नामी कैंपिंग की है यार। हाँ उस्मान क्या हाल है? मिल्ला चाचू खड़े हैं, चाय पी रहे थे आपकी मजे की। हाँ खैर। ओ जी क्या हाल है? बहुत मजे की। गोले को कंपनी दे रहे हैं। हाँ चाचू बेदार बेदार। कितना टाइम है इसको? बहुत टाइम है। ये जाते हैं उस्मान भाई साला वाले थे। हाँ उस्मान भाई क्या करो? गेम खेल रहे हो? चाय पी रहे भाई? असल ठंड है। अली भाई क्या? वाह इधर तो महफिल लगाई यार। सलाम वालेकुम सलाम। मामा हाथ दिला दो। चलो आगे।